की टॉप 3 फास्टेस्ट सुपर कार्स, जिनकी रफ्तार इतनी तेज है कि आप सोच भी नहीं सकते हो। और लास्ट वाली कार तो इतनी तेज है कि अगर यह किसी रोड पर अपने टॉप स्पीड पर चले ना तो इसे आप अच्छे से देख भी नहीं पाओगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप भी मेरी तरह एक कार और बाइक लवर हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। नंबर 3 पर आती है हेनेसी वेनम F5, जिसकी टॉप स्पीड है 485 किलोमीटर पर आवर, जो कि 0 से 100 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड मात्र 2.5 सेकंड्स में ही अचीव कर सकती है। नेक्स्ट नंबर 2 पर आती है बुगाटी चिरॉन सुपर स्पोर्ट 300 प्लस, जिसकी टॉप स्पीड है 490 किलोमीटर पर आवर। अब लास्ट नंबर 1 पर आती है दुनिया की फास्टेस्ट कार थ्रस्ट SSC, जिसकी टॉप स्पीड है 1228 किलोमीटर पर आवर।